हेलो गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। तो आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि आज हम रिएक्शन देने वाले हैं पाकिस्तान में रात को ट्रेन कितनी स्पीड में चलती है और ऐसे ही सेम इंडिया में रात को ट्रेन कितनी स्पीड से चलती है। दोनों देशों की ट्रेन का कंपेयर करेंगे रात में, यानी अंधेरी रात में ट्रेन कितनी स्पीड से चलती है। पहले देखते हैं पाकिस्तान की वीडियो, फिर देखेंगे इंडिया की। ये पहले वीडियो देखते हैं। जी 40 लीड कर रहा है जी। 123 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से। माशाल्लाह ज़बरदस्त औसम स्पीड के साथ।
की ट्रेन रात को नॉर्मल स्पीड से चल रही थी, और अगर इसी के हिसाब से हम इंडिया की वीडियो देखें तो इंडिया वाली ट्रेन बिल्कुल मतलब फास्ट चल रही थी, पाकिस्तानी ट्रेन से तो काफ़ी फास्ट चल रही थी। पाकिस्तान की जो ट्रेन है सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो मुझे ये लगी कि स्टेशन पे भी वहाँ रोशनी नहीं दिखाई दे रही, एकदम अंधेरा। पता नहीं वीडियो बनाने वाले ने कैसे वीडियो बनाए, ट्रेन बिल्कुल कभी 2 ट्रेन तो ऐसे गए जो बिल्कुल कुछ चमक ही नहीं रहा था। इंडिया की ट्रेन अगर रात को 130 किलोमीटर पर आवर 131 किलोमीटर पर आवर इस स्पीड पे चलती है तो दिन में किस स्पीड पे चलती होंगी। हाँ, इंडिया की ट्रेनों की ज़्यादा और तेज मतलब स्पीड लगी हमको। और इंडिया की ट्रेन्स के स्ट्रक्चर इतने प्यारे, कोई सी भी ट्रेन देख के पुरानी नहीं लग रही थी, सारी ऐसी लग रही थी कि बिल्कुल कलर हुई हुई नई। वो स्लो इसलिए चल रही थी कि आई थिंक एक तो थोड़ा पुरानी ट्रेन हो चुकी है, ऐसा हो सकता देखने से अंदाजा लग जाता है। इंडिया वाली वीडियो में जो हमने ट्रेन देखी हमें लगी खुद से कि वे सारी नई थी, इसमें थोड़ा क्योंकि स्ट्रक्चर चेंज हो रहा था। हाँ। इंडिया वाली वीडियो में कैसे स्टाइलिश सी बन रही थी वो ट्रेन, और पाकिस्तान वाली वीडियो में वही ओल्ड स्ट्रक्चर जैसी ट्रेन पहले नहीं, होती थी। इंडिया की सारी ट्रेन तेज स्पीड में एकदम सारी धका धक धका धक धका धक। और ये पाकिस्तान वाली में और रोशनी भी कम थी। हाँ, वहाँ रोशनी लग रहा था कि वहाँ चलाने वाले को ये रहता है कि भाई धीरे चलाता हूँ कभी पटरी से उतर जाए। इंडिया वाली वीडियो को देख के तो ऐसा लगा ही नहीं कि चलाने वाला सोच भी रहा होगा कि मैं पटरी से उतरूंगा, सीधा आया और एक आई ब्लिंक में ही ट्रेन उधर। देखो, रात में थोड़ा रिस्क है, अगर मतलब पटरी से उतर जा, अंधेरे में कुछ चमक नहीं रहा, कम से कम इसकी जो ट्रेन की लाइट है वो आगे लाइट है, वो आगे चमक रहा है, लेकिन साइडों में भी मतलब जगह जगह पर ऐसी रोशनी होनी चाहिए जो ट्रेन जाती हुई चमके रात में भी। अब हमने जैसे इन दोनों वीडियोस का कंपैरिजन देखा, हम देखना चाहते थे कि पाकिस्तान की ट्रेन कितनी स्पीड से चलती है रात को, सेम इंडिया की वीडियो ऐसी, तो हमें कंपैरिजन तो क्लियरली दिख गया है। पाकिस्तान की ट्रेन कितनी स्लो चल रही थी। हाँ, इंडिया की स्पीड पे थी और देखने में भी ट्रेन बहुत सुंदर लग रही थी। इंडिया की ट्रेन हमें पाकिस्तान की ट्रेन से काफ़ी फास्ट लगी, तो हमने तो कंपैरिजन कर लिया है कि हमें इंडिया वाली ट्रेन ज़्यादा फास्ट लगी है पाकिस्तान वाली ट्रेन से। बाकी आप सभी लोगों का क्या कहना है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।